बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मद रसूलुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम दोस्त, सुनाओ की हाल चाल है? ठीक हो? साढ़े को एक वाशिंग मशीन आस्ते दरवाजे जी है ना चीज़ जी अंदर फटती है वो टुट गई है। तो पेच खोलने तो दरवाजे अलहदा कर लगे हैं, दरवाजे लान लगे हैं। दरवाजा साढ़ा उतर गया। साड़ी मशीन है, सील असी उतार रहे हैं। जी मशीन दा ला के लाक साडा विच कदें टूट गया। जी मशीन दा ला के लाक की इसने फिटिंग करन लगे हैं। जिस तरह निकाले उस तरह दोबारा फिर लगान लगे हैं। लाक साडा फिट हो गया। पेच खोलन लगे हैं, लाक चेंज करन लगे हैं। लाक साडा जो टुट गया। इसकी फिटिंग करन लगे हैं। दरवाजे दे लाक जो है ना, तो पहले लाक विच अंदर पे इत्थे बिठाने तो फिर दरवाजे थल्ले करना। चलान लगे असी। नट अंदर लगता, पेच बाहर टाइट होंदा।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बना दे यार सर लो दे सका बाबरा को खुलाने खुला ले मेरे को वीडियो बनाने पेचकस पड़ा दरवाजे साढ़े की फिटिंग बिल्कुल ठीक हो गई है। उन्हें सील लगा रहे हैं। सील लगाने वास्ते एक पेचकस चाहिए तो एक साइड तो फाड़ के रखनी है, पकड़ करके रखें। काम सी साडा ओके हो गया। मशीन में सोच करते हैं। वीडियो ਨੂੰ सब्सक्राइब लाइक तो शेयर कर देना, बड़ी मेहरबानी। खुदा हाफिज़। अल्लाह सोने के हवाले दुआवां याद रखना। से 1 घंटा 3 मिनट का प्रोग्राम लाया वाशिंग मशीन ने।